गाइस आज का जो पीसी बिल्ट होने वाला है बहुत ही कमाल का पीसी बिल्ट होने वाला है। तो उसका जो प्राइस होने वाला है 21,990 रुपए प्राइस होने वाला है। और इसमें जो कंपोनेंट्स हम यूज किए वो बताते हैं कौन कौन। ओ Ryzen 5 3400G प्रोसेसर इसके अंदर है। तो मदरबोर्ड जो इस पे लग रहा है वो बताना है। ओ 520 का मदरबोर्ड Asus की तरफ से आने वाला लग रहा है। इसके अंदर जो हम SSD की बात करते हैं 500GB SSD की WT की तरफ से आने वाला है। रैम की जो बात करते हैं हम 16GB Corsair की रैम इसके अंदर यूज कर रहे हैं हम। हाँ पावर सप्लाई की बात करते हैं वो एंड की तरफ से 500 वाट पावर सप्लाई यूज कर रहे हैं इसके अंदर। तो गैस इस टाइप का यदि पीसी चाहिए तो आ जाओ भैया जी पीसी वाले पे और ले जाओ।